अक्सर लोगों को रात के वक्त पेट में दर्द होता है और वो परेशान हो जाते हैं और गोलियां खा खा के, क्योंकि रात के उस वक्त अस्पताल जाना या तो मुमकिन नहीं होता या बहुत दूर होता है या वो जाना नहीं चाहते। और लोग या हमें फोन कर रहे होते हैं या फिर बहुत सारी रंग बिरंगी गोलियां खा लेते हैं, उसके बावजूद भी उनके पेट का दर्द ठीक नहीं हो रहा होता ना। तो मैं आपको एक मुख्तसर सी वीडियो में ये बता देता हूं कि पेट का दर्द होता क्यों है, और आपने समझना है कि आपके पेट में जो दर्द हो रहा है वो किस वजह से हो रहा है। क्योंकि जब तक आप ये नहीं ना समझ आपको आएगी कि आपके पेट में क्यों दर्द हो रहा है, तो आप उसका इलाज ही नहीं कर सकते। क्योंकि आपकी तकरीबन बॉडी की आप समझ लें कि कोई 80% जो चीजें हैं, जो ऑर्गन्स हैं, जो सामान है, जो सिस्टम है, वो अल्लाह ताला ने आपके पेट में इंस्टॉल कर दिया है। पेट इंसान के जिस्म का इंजन